हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज सुबह के 7 बज रहे हैं, तो आज संडे भी है। तो हमने कुछ प्लान बनाई थी कल कि आज हम सब घूमने जा रहे हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों के साथ एक ब्लॉग शेयर कर दूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और मैं अभी नहाकर आप लोगों के साथ रेडी होकर मिलती हूँ। तो गाइस हम सब लोग रेडी हो चुके हैं, देख सकते हो आप। अब हम जाएंगे पिकनिक मनाने, वन टाइप ऑफ ट्रिप। तो गाइस हम सब जा रहे हैं, आप देख सकते हो। सब लोग पहुंच चुके हैं, अब जाएंगे। So let's देख सकते हो आप, हम जा रहे हैं। चलो चले मितवा, आज ब्लू है पानी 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 पानी, और दिन भी सानी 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 सानी। आ जाओ ऑन द बीच यार। ये आप देख सकते हो, हम सब जा रहे हैं। चलो चलो। Hey guys, we are shooting a vlog and I think you are gonna enjoy. So guys, हम सब लोग यहाँ पे आ चुके हैं, आप देख सकते हो। ये सब लोग, हम सब आ चुके हैं, सब फैमिली मेंबर्स हैं। तो देखते हैं कैसा होता है। तो यहाँ पे आप व्यू देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया है गाइस। तो देखिए कैसा व्यू है। कुछ लोग यहाँ पे नहा भी रहे हैं। अब हम सब उतरने वाले हैं, तो देखते हैं। तो कुछ फोटो क्लिक करवा लेते हैं।
तो हमारा नहाना अभी ख़त्म हो चुका है गाइस। अब हम सब जाएंगे घर पर। तो तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, टेक केयर। और आपको ये वीडियो कैसा लगा हो प्लीज़ गाइस को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। टिल देन टेक केयर, और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।